let me tell you what is potentiometer. So when it comes to what is potentiometer, we know what is potentiometer. When it comes to potential divider, I can say potential divisor, it is a device where we can continuously change. This is very important. It is a device where we can continuously change the output voltage. Change the output voltage of a voltage supply is called potential divider. So let me explain what is potential divider by means of this circuit. So this part A and B, you know that is potentiometer wire. So and it is connected to the driving cell. The EMF of the driving cell, I will take it as E. And there will be a series resistance, that is RS. The rheostat is replaced by RS. So here you can have rheostat as well as we can have internal resistance also, no problem. Now across this, you are going to have a potentiometer wire, and obviously the current will flow from positive to negative terminal of the cell. So this will be the direction of current. So when current flows across this wire, I will assume that the potential difference is V. Across this wire, the potential difference is V, that is clearly written here. And the length of the wire is L, and the resistance of the wire is capital R, right? Now, at point A, you will connect the device, and the device other end is connected to a slider. So you can take it as jockey only, it's up to you. But instead of galvanometer here, you're going to have a device, which is where you're going to change the voltage. Right, so you can write jockey, I can write slider, it is up to you. Now, obviously, when I connect jockey to the wire will be divided into two parts. Now, first part will have a length L1. The second part, obviously, it has got a length L2. And if you want, I can write the value of L2 to B. So can you tell me what is the value of L2? Can I write it as L minus L1? Exactly. L minus L1, right? Now, if I want to find the potential difference across the wire. So obviously the potential difference across the wire, I can just write it in this way. So potential gradient is nothing but pura voltage, that is V upon L. So you can just write it as V upon L, right? So yes. V upon L. Otherwise, if unit length has got a length of DL, then obviously I can write DV upon DL. Can I do that, Vachcha? Yes. Yes. Means DL means unit length, and unit length will have unit, you know, small voltage, that is DV. Yes. Right? So one, you can write V upon L. Otherwise, you can write it as DV upon DL. It is up to you. So tell me, what will be the voltage across this device? Don't you think it will be V is equal to, I hope you remember, KL1. That is KL1. K into L, right? General formula, V is equal to K into L. Yes, yes. Now, V1 will be equal to KL1. Is it okay? Yes. Yeah. It means V1 will be equal to, instead of K, I can write DV upon DL L1. Into L1. Right? So if I want to write voltage here, so if I take it as V2, so obviously it is KL2. So V2 will be equal to K
का बदले में आई कैन राइट सो दिस आई विल राइट हियर ओनली दैट इज के इन ब्रैकेट इट इज एल माइनस एल वन एल वन सो दिस कैन बी रिटन एज डीवी अपॉन डी एल हियर इन ब्रैकेट यू कैन राइट एल माइनस एल वन बट इज इट क्लियर क्लियर अप टू दिस पॉइंट एनी कंफ्यूजन बच्चा एनी कंफ्यूजन इज इट क्लियर नो ओके नाउ लिसन केयरफुली इफ आई मूव द स्लाइडर फ्रॉम ए टू बी इफ यू मूव द स्लाइडर फ्रॉम ए टू बी डोंट यू थिंक एल वन विल इंक्रीज यस सो वोल्टेज वी वन विल इंक्रीज आई मीन इंक्रीज यस इफ आई मूव द स्लाइडर फ्रॉम ए टू बी आई विल शो इट दिस वे देन ऑब्वियसली एल वन विल इंक्रीज So V1 will increase. Yes or no? Yes. Yes. On the other hand, can I say if L1 is increasing, L2 will decrease. L2 is decreasing. V2 is decreasing. V2 will decrease. Right? But you yes. have to consider yes. only V1 because this is the voltage across the device. I hope you're getting. Yes. So yes. When I move the slider from A to B, the device will have voltage increasing. If I move from B to A, the device will have voltage decreasing. So basically, decreasing. I'm changing the voltage, right? Yes. Yes. So this circuit will be called as what? Potential divider, because where we can continuously change the voltage. Yes or no? Yes. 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 So I will write in this say. In given circuit diagram, your figure diagram, if you can say jockey, or you can say slider. If slider is moved from A to B, slider is moved from A to B, then voltage across the device increases. Yes or no? Voltage across the device will increase. Right, and yes. it's common sense. If I move from B to A, obviously it will decrease. Therefore, you have to write here. Therefore, by adjusting the position of slider, we can adjust voltage across the device. Therefore, this will act as voltage divider circuit. Is it okay, bacha? Yes. Fine. Complete kar lo, bacha.
अच्छा फिनिश्ड नो यस सर ओके सर के डीवी बाय डीएल कैसा एक्सप्लेन करना है क्या बोल रहे हो बच्चा सर डीवी बाय डीएल कैसा है आपके वो एक्सप्लेन करो बच्चा फॉर एग्जांपल स्मॉल लेंथ में वोल्टेज डीवी है राइट सॉरी स्मॉल लेंथ में वोल्टेज डीवी है तो जरूरी नहीं है ना कि हम लोग यही लेंथ लेना चाहिए एल हम लोग छोटा सा लेंथ लिया तो उधर डीएल है उधर वोल्टेज क्या है डीवी है तो उसका भी रेशियो सेम ही आना चाहिए ना लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था याद है 4 मीटर वायर है 4 मीटर तो उधर वोल्टेज 16 है तो 16 अपॉन 4 कितना है बच्चा 4 आएगा 1/4 हाँ अभी 3 मीटर लिया तो 12/3 कितना है 4 है 8/4 कितना है 4 है 4/1 कितना है बच्चा 4 है राइट तो जरूरी नहीं है कि आप यही ले लो आप कितना भी लेंथ ले लो कौन सा भी लेंथ तो उसका करस्पॉन्डिंग वोल्टेज का रेशियो क्या आएगा सेम आएगा सेम समझा यस डीवी डीएल मींस व्हाट एनी लेंथ एनी स्मॉल लेंथ राइट तो उसका अक्रॉस जो वोल्टेज है उसका भी रेशियो देन वी अपॉन एल का भी रेशियो क्या रहेगा सेम रहेगा बराबर है ना बच्चा समझ में आया यस सर समझ में आया ओके ओके सर डिवाइस क्या रहेगा yes. अभी बच्चा इधर मैंने सपोज ये यूज कर सकता मैंने एक ऑडियो सिग्नल यूज किया तो वोल्टेज चेंज होता है तो ऑब्वियसली आवाज लाउडनेस चेंज नहीं होएगा क्या यस yes, होगा Yes. अभी रियोस्टेट आप पढ़ते हो रियोस्टेट क्या है बच्चा रियोस्टेट वही तो है यही तो है आप मूव करते हैं तो वोल्टेज वेरी होता है रियोस्टेट में यस सर यस सर समझा yes. मतलब रियोस्टेट इज द आइडियल पोटेंशियल डिवाइडर है राइट right? उसको ऊपर yes. का सॉकेट हम लोग आगे पीछे लिया तो ऑब्वियसली वोल्टेज वेरी होता है राइट right? तो इंस्ट्रूमेंट में वोल्टेज वेरी करने का वो डिवाइस को लगाने का उधर हाँ मतलब जिधर आपको लगता है कि मेरे को अभी एक डायोड कैसा बिहेव करता है डिफरेंट वोल्टेज में टेस्ट करना है तो मेरे को डिफरेंट वोल्टेज मतलब मैं एक बार दूसरा सेल लूंगा कनेक्ट करूंगा अभी 3 वोल्ट चाहिए तो 2 सेल कनेक्ट करूंगा बर में मतलब ऐसा इतना टाइम नहीं है ना तुम्हारा पास ऑब्वियसली तुमको डिफरेंट वोल्टेज चाहिए एक ही टाइम में तो खाली तुम पोटेंशियल डिवाइडर सेट करेगा यस सर समझा बच्चा हो गया सबका नो सर ओके ओके फाइन बच्चा अभी दूसरा अभी एप्लीकेशन है ना ये जो है वो ऑलमोस्ट सेम ही रहेगा मतलब ये सेटअप तो सेम ही रहेगा तो अभी डिपेंड करता है कि तुम ये कौन सा डिवाइस कनेक्ट करता है फॉर एग्जांपल मैंने उधर एक ऑडियो सिस्टम कनेक्ट किया तो ऑब्वियसली अभी वो क्या ये एडजस्ट करेगा बच्चा वॉइस को एडजस्ट करेगा राइट क्योंकि वोल्टेज विल डेफिनेटली डिसाइड the loudness of the sound. So second, इसका application ये होगा, system तो ये होगा, ये change होगा बस. So it can be used as audio controls. Audio control पे use होगा, या audio controlling system पे use होगा. So basically क्या है, ये बोल सकते हैं, potentiometer are used to used as audio potentiometer are used in audio system as audio controllers, device बोल सकते हैं system बोल सकते हो it's devices I will repeat again potentiometer are used in audio system as audio control devices right so basically हम लोग इधर भी क्या करेंगे slider को adjust करेंगे by adjusting slider we can
adjust voltage across the audio system. Across audio system. Right? Then voltage will decide the frequency and amplitude. Frequency and amplitude of signal. Signal. That's it. So basically, amplitude will decide the loudness. Frequency, obviously, it will decide the pitch. Right? So first, aisa bhi likh sakte hai ki it can be used in frequency attenuation. So frequency attenuation में use कर सकते हैं, मतलब कुछ frequency में lapse आ गया तो उसको adjust कर सकते हैं using voltage या giving extra voltage या loudness control कर सकते हैं. अच्छा, attenuation मतलब suppose जब आपको signal मिलता है तो उसमें कुछ loss हुआ, loss उसको हम लोग attenuation बोलते हैं, right? Attenuation मतलब loss of signal strength है. And loudness को control कर सकते हैं, because amplitude control हो सकता है, तो obviously loudness control हो सकता है. बराबर है ना? Yes. Yes. या ये सब याद नहीं आया, तो इतना तो लिख ही सकते हैं कि to control different characteristics of audio signal. वो तो ठीक है ना, वो लिख ले तो सब आ जाएगा. Yes. Right? To yes. control different characteristics of audio signal. Characteristics of audio signal. That's it. बच्चा समझ में आया ना काली क्या है? ये device है ना? इधर audio signal, audio system use करेंगे. आप visualize करो. For example, tape है. आप पुराना tape देखा है ना? पुराना tape. Radio. ना, रेडियो में हम लोग क्या ट्यून नहीं करते क्या? ऐसे घुमा दिया तो वॉइस बढ़ जाता है. यस यस यस. सो ऐसा घुमाना मतलब ये स्लाइडर को मूव करना, हम लोग मूव करना. यस राइट. तो अल्टीमेटली वोल्टेज बढ़ेगा, वोल्टेज बढ़ेगा तो पावर बढ़ेगा, पावर बढ़ेगा तो एम्पलीट्यूड बढ़ेगा, तो आवाज भी बढ़ेगा, लाउडनेस भी बढ़ेगा. राइट. यस यस यस. फाइन, लिख लो बच्चे सेकेंड पार्ट, लिख लो. यस कंप्लीट करो इसको. डायग्राम वापस से बनाने का. क्या बोल रहे बच्चा? डायग्राम वापस से बनाएंगे. नहीं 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 बच्चा, डायग्राम वापस क्यों बनाएंगे? नहीं बनाएंगे बच्चा. यूजुअली क्या होगा मालूम है, पोटेंशियल डिवाइडर एक ही को क्वेश्चन में पूछा तो आप डायग्राम सब बनाएंगे, नहीं तो नेम द एप्लीकेशन ऑफ पोटेंशियल मीटर बोला और दो मार्क्स के लिए पूछा तो आप खाली नाम लिख देंगे उसका और खाली एक छोटा सा डेफिनेशन क्या करता है वो. समझा? यस. सो इंडिविजुअली पोटेंशियोमीटर को टारगेट करके पूछा और मार्क्स तीन है तो आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा सब. दो मार्क के लिए एप्लीकेशन पूछा तो आप तो नाम और उसका छोटा सा डेफिनेशन लिख लेंगे. राइट. यस यस. हाँ
अच्छा हो गया लिख के? यस ओके सो वी विल मूव टुवर्ड्स द थर्ड वन. सो मैं रब कर रहा हूं ये पार्ट. सो नाउ इट कैन बी यूज्ड एज सेंसर. हम लोग सेंसर जैसा यूज कर सकते हैं. सो थर्ड एप्लीकेशन इट कैन बी यूज्ड एज सेंसर. सो फॉर एग्जाम्पल अज्यूम कर लो एक डिवाइस है राइट. सो उसका मतलब डिवाइस हो सकता है या मशीन हो सकता है. तो इसका एक मूविंग पार्ट है राइट. तो हम लोग क्या करेंगे वो डिवाइस का मूविंग पार्ट को स्लाइडर का साथ कनेक्ट करेंगे राइट. तो क्या होगा डिवाइस का वो पार्ट मूविंग पार्ट मूव होगा तो स्लाइडर भी उसके साथ मूव होगा. सो बेसिकली स्लाइडर मूव हुआ तो आपको पता है वोल्टेज वेरिएशन होता है. तो हम लोगों को पता चलता कि वो पार्ट जो है मूविंग है वो मूव हो रहा है. आई होप यू गेटिंग. सर नहीं समझा सर, रिपीट करो ना. रिपीट देखो अभी ये जो है ना फॉर एग्जाम्पल इधर देखो इधर राइट. सो ये स्लाइडर है सपोज ठीक है. अभी एक इधर एक डिवाइस है सर स्क्रीन में दिखा. यस सर फ्रीज हुआ है सर. फ्रीज हुआ है एक मिनट एक. हाँ फ्रीज हुआ. यस सर. तो फ्रीज अभी क्या वापस लॉगिन करना पड़ेगा बच्चा या वेट करना पड़ेगा? Just check my log. अभी स्टेशनरी, अभी वो स्टेशनरी है, अभी वो मूव हो रहा है. तो इसका मोशन होता है या नहीं होता है वो सेंस करना है. बच्चा समझ में आ रहा है? मतलब ये मशीन स्टेशनरी है तो ऑब्वियसली हम लोग को स्लाइडर से मतलब स्टेशनरी है तो ऐसे ही रहेगा. बट वो मूव हो रहा है तो हम लोग को पता करना है कि वो मूव हो रहा है कि नहीं हो रहा है. तो हम लोग क्या करेंगे ये जो मूविंग पार्ट को इधर कनेक्ट कर देंगे. तो क्या होगा जब ये मूव होगा तो स्लाइडर भी क्या होगा इधर से मूव होता है. यस यस अभी बताओ क्योंकि आपको जो मूविंग पार्ट है तो आपको फॉर एग्जाम्पल इधर कुछ कवरिंग है कुछ दिखाई नहीं दे रहा है आपको या ये दूर है राइट. तो हम लोग क्या करेंगे बेसिकली इसका ये जो मूविंग पार्ट है इसको कनेक्ट किया तो वोल्टेज बढ़ता है राइट. सो वोल्टेज इधर बढ़ रहा है तो हम लोग क्या कर सकते हैं इधर एक सेंसर लगा सकते हैं फॉर एग्जाम्पल. मतलब जैसे वोल्टेज बढ़ता है तो ये सेंसर क्या करेगा आवाज करेगा तो हमको पता चलेगा कि वो बॉडी मूव हो रहा है राइट. बच्चा देखो देखो घर पे आपका डोर है ठीक है. ये डोर है अभी तो क्लोज्ड है ना. तो इधर एक डोर यूजुअली क्या होगा डोर क्लोजर रख दिया. तो अज्यूम करो कि ये डोर क्लोजर का साथ मैंने एक पोटेंशियल डिवाइडर सर्किट लगा दिया एंड ये डोर क्लोजर का जो पार्ट है वो स्लाइडर पे कनेक्टेड है. डोंट थिंक ये जबरदस्ती कोई डोर ओपन करेगा क्या होगा बच्चा ये मूव होगा ना पॉइंटर होगा. तो ऑब्वियसली वोल्टेज चेंज होगा. मैंने इधर साइरन एक लगा दिया साइरन डोंट थिंक वो आवाज करेगा. यस यस तो आपको पता चलेगा कि कोई तो अंदर आ गया है राइट. यस सर. तो ऑब्वियसली ये तो घर पे यूज नहीं करेंगे हम लोग. फॉर एग्जांपल सिक्योरिटी डोर्स है कंपनीज में बैंक में तो इधर वो लगा सकते हैं. आई होप यू गेटिंग. यस यस आई मीन इफ स्लाइडर is connected to moving part of machine or device, it's up to you and it can be anything device, then when the moving part moves, when it moves there is some displacement of slider on the wire yeah on the potentiometer. So displacement means obviously
there will be change in potential difference, right? And this small displacement will cause change in voltage which can be amplified, right? क्योंकि वो डिस वोल्टेज कम है तो उसको डिवाइस लगा सकते हैं, एक एम्पलीफायर, सो ऑब्वियसली वो एम्पलीफाई करेगा, राइट? एम्पलीफाइड सर, एम्पलीफायर मतलब क्या बच्चा? अभी तुमको मैंने मोबाइल से तुमको कॉल किया, राइट? तो मेरा सिग्नल उधर आते वक्त वीक होगा, राइट? तो उसको मेरे को तुम्हारा मोबाइल क्या करेगा, उसको प्रॉपर करेगा, प्रॉपर मतलब एम्पलीफाई करना, उसको ठीक करना, राइट? यस सर। एम्पलीफाइड कैन बी एम्पलीफाइड यूजिंग एम्पलीफायर सर्किट, एम्पलीफायर, ये हम लोग पढ़ेंगे बच्चा ट्वेल्थ में, ये जो सर्किट के बारे में पढ़ेंगे सेमीकंडक्टर में, राइट? एम्पलीफायर सर्किट, देन द पोटेंशियल डिफरेंस इज कैलिब्रेटेड। अभी हम लोग को डिस्प्लेसमेंट चाहिए तो हम लोग पोटेंशियल डिफरेंस से कैलिब्रेशन कर सकते हैं, कैलिब्रेटेड इन टर्म्स ऑफ डिस्प्लेसमेंट। ये भी हो सकता है ना, कितना मूव हुआ है वो देखना है, तो ऑब्वियसली हम लोग पोटेंशियल डिफरेंस को देख के कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ है वो फाइंड आउट कर सकते हैं। बच्चा समझा? यस सर। बच्चा अभी तुम रेलवे स्टेशन में जाता है, वो देखा है वन रुपी डालेगा तो तुम्हारा वेट वो देता है, मेजर करता है, राइट? यस यस। जब उधर आप इनो कड़े रहते हैं, नीचे क्या रहता है, स्प्रिंग रहता है, तो स्प्रिंग क्या करता है बच्चा, प्रेस हो जाता है, राइट? यस। सो स्प्रिंग फ्रेश होता है तो ऑब्वियसली उसमें जो करंट फ्लो होता है वो चेंज होता है, तो करंट चेंज हुआ तो वोल्टेज चेंज होता है, तो वोल्टेज को देख के वो बताता है कि कितना वेट है आपका, दैट इज ऑल कैलिब्रेशन, क्योंकि उनको पता है इतना चेंज हुआ वोल्टेज तो इतना वेट होगा, तो उसको कैलिब्रेशन करते हैं। आई होप इट इज क्लियर। यस यस यस। फाइन, सो ये लिख लो बच्चा, थर्ड इट इज गोइंग टू बी सेंसर, इसको लिख लो। सो यू गॉट थ्री एप्लीकेशन, वन पोटेंशियल डिवाइडर, देन ऑडियो कंट्रोल, देन सेंसर। बेसिकली ऑडियो कंट्रोल और सेंसर पोटेंशियल डिवाइडर ही है, बराबर है ना बच्चा? यस।
अच्छा फिनिश्ड So I hope it is done. Yes, sir. Okay, fine. So you're done with the application. Now we will discuss the advantage of potentiometer over voltmeter. Then voltmeter ka advantage over potentiometer. Both we will discuss. So abhi aapko basic difference ho pata hai potentiometer and voltmeter ka. तो वन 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 बाय वन बताओ मेरे को क्या क्या डिफरेंस है दोनों के बीच में सॉरी एंड डिफरेंस इन द सेंस वो एडवांटेज होना चाहिए पोटेंशियोमीटर का पहला सर पोटेंशियोमीटर में एक्यूरेट मेजर होता है इंटरनल रेजिस्टेंस करता है और वोल्टमीटर इंटरनल रेजिस्टेंस मेजर नहीं करता राइट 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 बराबर है एक्यूरेट रहता है वोल्टमीटर से फर्स्ट ऑफ एक लिख लेते हैं हम लोग एडवांटेज ऑफ पोटेंशियोमीटर ओवर वोल्टमीटर So first one, why? To measure internal resistance of the cell. Jo voltmeter se possible nahi hai. To measure internal resistance of a cell. Internal resistance of a cell. Second kya hai bachcha batao? It is accurate than voltmeter. Yes, it is accurate. Potentiometer is more accurate. Sir, potentiometer current ko drop nahi karta, par what voltmeter current ko drop karta hai. Right. So accuracy udhar hi aa gaya na, bachcha. Exact value to nahi deta hai wo. So more accurate since because it will not draw. That is better because. It will not draw any current from the circuit. Sir, ये voltmeter resistance लेता है वो सब बताओ ना एक बार फिर से. Resistance लेता है क्या बोल रहे हो बच्चा? Sir मतलब voltmeter current को drop करता है वो बताओ ना एक बार फिर से. बच्चा current drop करता है मतलब voltmeter को कैसा connect करते हैं बच्चा हम लोग? पैरेलल में तो सर्किट से थोड़ा करंट तो नीचे आएगा ही ना स्प्लिट होगा राइट अभी देख ये सर्किट है देखो ये देखो इधर ठीक से देखो ये सेल है और ये आपका दो रेसिस्टेंस सो इधर वोल्टेज मान लिया मैंने वी वन है राइट तो ये सपोज 5 वोल्ट है सपोज एक्चुअल वोल्टेज राइट करंट आई है इसका रेसिस्टेंस R1 है सपोज तो आपको पता है V1 is equal to I1 into R1 and वो 5 वोल्ट है अभी तकलीफ क्या है जब मैं वोल्टमीटर पैरेलल में कनेक्ट करता हूँ ना तो एक्चुअली करंट स्प्लिट होता है तो इधर I डैश होता है इधर I माइनस I डैश यस तो करंट तो कम हो गया ना तो करंट कम हुआ तो ऑब्वियसली इधर 4.5 आएगा इधर भी 4.5 वोल्ट होगा पैरेलल में बराबर है यस सर बट ऑन द अदर एंड पोटेंशियोमीटर क्या करता है मालूम है देख पोटेंशियोमीटर ये इधर कनेक्ट करेंगे ए पे पॉइंट ए याद करो पोटेंशियोमीटर में किधर है देन इधर जॉकी कनेक्ट करेंगे जॉकी राइट यस मतलब ये पॉइंट हम लोग जॉक गैलोनोमीटर इधर कनेक्ट करेंगे देन जॉकी को कनेक्ट करेंगे तो ये पोटेंशियोमीटर वायर है सर राइट अभी जॉकी को मैं जब मैं एक पॉइंट पे रख दूंगा तो गैलोनोमीटर में करंट जीरो है जीरो तो ही हम लोग बोलते हैं ना ये पोटेंशियल डिफरेंस और ये पोटेंशियल डिफरेंस क्या है सेम है सेम है यस सेम
तो अभी देख गैलोनोमीटर में करंट जीरो मतलब इधर करंट जीरो है, ऊपर जो करंट जाता है वो जीरो, तो नीचे जो करंट है वो भी जीरो है ना बच्चा, जीरो है। यस Yes. तो बेसिकली वो सर्किट का करंट को क्या करता है, कुछ नहीं करता है, जैसा है वैसे ही रहता है, क्योंकि इट वर्क्स ऑन जीरो डिफ्लेक्शन। यस सर, समझा। ये भी बोल सकते हैं कि मोर एक्यूरेट बिकॉज़ इट वर्क्स ऑन नल डिफ्लेक्शन मेथड। नल डिफ्लेक्शन करंट जीरो है मतलब वो ऊपर वाले सर्किट से जो करंट है वो जीरो है ना, ऊपर से जो नीचे जो करंट आता है ना वो जीरो है, ऊपर में तो करंट तो जाता ही है, नीचे जो आता है ना वो जीरो है। यस यस, ये जो पार्ट है ना बच्चे, ये और ये, इधर करंट नहीं है। yes, इधर तो करंट तो है ही, और इधर भी करंट है ना मेन सेल का, इधर एक ड्राइविंग सेल से। yes, exactly, बराबर है, बराबर है, परफेक्ट, ठीक है, चलो एनीवे, मोर एक्यूरेट बिकॉज इट विल नॉट ड्रॉ एनी करंट फ्रॉम द सर्किट। एंड थर्ड ये होगा टू मेजर ईएमएफ ऑफ ए सेल, ईएमएफ ऑफिसर, क्योंकि पोटेंशियोमीटर कभी नहीं कर सकता, क्योंकि इंटरनल रेसिस्टेंस रहता है ना सेल का अंदर, तो मेजर नहीं कर सकता। एंड फोर्थ, इट इज मोर सेंसिटिव, मोर सेंसिटिव देन वोल्टमीटर। मोर सेंसिटिव मतलब, मोर सेंसिटिव मतलब छोटा सा वोल्टेज को ही वो मेजर कर सकता है, समझा? करंट है ही नहीं है, माइन्यूट है, तुम वोल्टमीटर कनेक्ट किया तो डिवाइस मेजर करेगा बच्चा वोल्टमीटर? नो, नहीं करेगा ना, बट इधर तो करेगा वो, क्योंकि वो इट वर्क्स ऑन, वो करंट लेता नहीं है, तो अल्टीमेटली कुछ ना कुछ तो दिखाएगा आपको पोटेंशियोमीटर, समझा? So it is more sensitive than voltmeter. Is it clear? Yes. Yeah, more sensitive than voltmeter से better मैं ऐसा लिख सकता हूँ. It measures exact potential difference. Sir, इसका least count ज़्यादा रहेगा मुझे. हाँ, एग्जैक्ट पोटेंशियल डिफरेंस इर्रेस्पेक्टिव ऑफ स्मॉल एंड लार्ज मतलब पोटेंशियल डिफरेंस ज्यादा है कम है उससे कुछ लेना देना नहीं है। सो ये एग्जैक्ट पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करेगा, इज इट ओके? But yes. Is it okay? Yes. And yes, sixth, accuracy can be increased by increasing the length of wire. More length, more accuracy. Yaad rakhna. Bacha samjha? Matlab length badhaya. हम लोग को एक्यूरेट वैल्यू मिलेगा, राइट? लेंथ कम है तो एक्यूरेसी में थोड़ा इश्यू आएगा। आई होप यू गेटिंग। सुनो बच्चा, अभी मैंने 1 मीटर में 10 वोल्ट रखा, अभी ये 1 मीटर है, 2 मीटर है, 3 मीटर है, राइट? तो अभी क्या होगा, जब मेरे को इधर वो बैलेंस करता है तो डिविजन जो है ना बच्चा, 2.1, 2.2, 2.3 होता है ना, बराबर है? Yes, sir. Yes. Yes. अभी मैंने यही लेंथ को मैंने 50 मीटर कर दिया, 50 मीटर। तो ये जो 1 और 2 का बीच में जो डिफरेंस है वो तो बहुत होगा ना बच्चा? Yes. ज्यादा आएगा। Yes. ज्यादा होगा ना, तो तुमको एग्जैक्ट मिलेगा कि वो क्या है। Yes, sir. Yes, sir. बच्चा, is it clear? Yes. Yes. So accuracy. एक्यूरेसी कितना भी बढ़ा सकते हो, जब इन लेंथ को क्या करना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा। yes, तो ये 6 एडवांटेज है पोटेंशियोमीटर का। फर्स्ट वाला, टू मेजर इंटरनल रेसिस्टेंस ऑफ द सेल, क्योंकि वो वोल्टमीटर में पॉसिबल ही नहीं है। एंड वोल्ट पोटेंशियोमीटर इज मोर एक्यूरेट, क्योंकि वो करंट नहीं लेता है, राइट, सर्किट से। एंड थर्ड, टू मेजर ईएमएफ ऑफ द सेल, क्योंकि ईएमएफ क्यों वोल्टमीटर से नहीं हो सकता, क्योंकि इंटरनल रेसिस्टेंस की वजह से वो सेल का अंदर रहता है। And fourth, more sensitive than voltmeter.
because it can measure any value of current, small या high, exact value दे सकता है, right? मतलब sensitive किसको पर depend रहेगा बच्चा, small potential difference भी measure कर सकता है, तो ये sensitive बोलते हैं, right? बराबर है ना? Yes. Yes. आपका क्लास में कोई ना कोई तो रहेगा जिसको थोड़ा भी कुछ बोल दिया तो बुरा मान लेता है, तो हम लोग बोलते हैं ना कि उसको बात मत करो यार, बहुत सेंसिटिव है वो. It is in that sense only. मतलब एकदम माइन्यूट पोटेंशियल डिफरेंस पे मेजर कर सकते हैं, मतलब हम बोल सकते हैं वो एकदम सेंसिटिव डिवाइस है, कितना भी स्मॉल रहे तो उसको मेजर करेगा, राइट? यस यस. एंड फिफ्थ उसका ही एक पार्ट है फोर्थ का, इट मेजर्स एग्जैक्ट पोटेंशियल डिफरेंस इररेस्पेक्टिव ऑफ स्मॉल और लार्ज, स्मॉल को भी मेजर करेगा, लार्ज को भी मेजर करेगा. एंड सिक्स्थ, एक्यूरेसी कैन बी इंक्रीज्ड बाय इंक्रीजिंग द लेंथ ऑफ द वायर. बराबर है बच्चा? यस यस. चलो अभी रिवर्स करते हैं. एडवांटेजेस ऑफ वोल्ट मीटर, क्योंकि हम लोग लैब पे तो पोटेंशियोमीटर यूज नहीं कर सकते हैं, राइट? हम लोग तो वोल्ट मीटर यूज करते हैं ओवर पोटेंशियोमीटर. मतलब कुछ जगह पोटेंशियोमीटर यूज करते हैं, कुछ जगह वोल्ट मीटर यूज करते हैं, तो मतलब वोल्ट मीटर का भी एडवांटेज होगा. मतलब फर्स्ट सेकेंड, पोटेंशियोमीटर बल्कि इंस्ट्रूमेंट है वोल्ट मीटर से. बल्क, ओके, स्मॉल साइज, ओके, यस, या कॉम्पैक्ट लिख सकता हूँ. चलो कॉम्पैक्ट. आगे बोलो, नेक्स्ट. सर जितना ज्यादा रेजिस्टेंस उतना ज्यादा पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करेगा. वो तो लिख लिया ना कि एडवांटेज होना चाहिए बच्चा, एडवांटेजेस याद रखना. बराबर है ना? क्योंकि रेसिस्टेंस हम लोग को बहुत ज्यादा लगता है आइडियल के लिए, वो तो आगे पढ़ेंगे हम लोग, बट जितना अभी तक पता है, क्योंकि ये कॉम्पैक्ट है, सो ऑब्वियसली इट इज इजीली पोर्टेबल. लिख सकता हूँ? यस सर. यस. व्हाट डू यू मीन बाय पोर्टेबल बच्चा? इजी टू कैरी, ठीक है? यस, इजी टू कैरी फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस. तो क्योंकि कॉम्पैक्ट है, it is easily portable, right? And third, bachcha, very important, मेरे को लगा आप बोलेंगे इसको, it gives measurement होगा, it direct reading देता है बच्चे, direct reading. आप देखो potentiometer में calculation करना पड़ता है, तो इधर तो आपको direct reading देता है, तो कुछ तकलीफ ही नहीं है. मतलब आपके पास time नहीं है, तो obviously voltmeter will be the best device, right, to measure potential difference, right? Yeah. फाइन देन बच्चे, कंप्लीट कर लो. गाड़ी लाया
बस अब फिनिश्ड Yes, sir. Finish, sir. Okay. Fine then. I hope everybody finished. Yes. अच्छा और एक बात देखो इधर एडवांटेज ऑफ वोल्टमीटर मैंने लिख दिया बराबर है दोनों थिंग वो तो डीमेरिट्स ऑफ पोटेंशियोमीटर भी हो सकता है yes. ये जो एडवांटेज वोल्टमीटर का बट पोटेंशियोमीटर का क्या है बच्चा ऑब्वियसली ये डीमेरिट्स है डिसएडवांटेज अब ये पोटेंशियोमीटर का एडवांटेज है तो वोल्टमीटर का डिसएडवांटेज राइट तो अकॉर्डिंगली आपको क्वेश्चंस ये करना है इनफैक्ट इधर एक 6th 7th पॉइंट भी आप ऐड कर सकते हो दैट इज लीस्ट काउंट ऑफ द यू नो पोटेंशियोमीटर इज वेरी लेस कंपेयर्ड टू वोल्टमीटर वो भी ठीक है बट क्योंकि आपने पढ़ा होगा फर्स्ट चैप्टर में लीस्ट काउंट कम है तो ऑब्वियसली एक्यूरेसी क्या होगा बच्चा ज्यादा राइट सो इधर मोर एक्यूरेट मींस लीस्ट काउंट आई होप यू गेटिंग यस यस फाइन रब करूं Yes. Okay. Fine. Next one. In fact, we are done with the potentiometer. So we will move towards one more device that is called galvanometer. उसको हम लोग बच्चा short से moving coil galvanometer बोलते हैं. Moving coil galvanometer. एक तो मूविंग कॉइल गैलोनोमीटर बोलते हैं नहीं तो गैलोनोमीटर बोलते हैं नहीं तो हम लोग एमसीजी बोलते हैं क्या बोलते हैं बच्चा एमसीजी दैट इज मूविंग कॉइल गैलोनोमीटर बच्चा अभी देखो ये गैलोनोमीटर एक डिवाइस है ऑब्वियसली ये करंट को मेजर करता है बट आपने करंट को मेजर करने के लिए आपने और एक डिवाइस भी सुना है जिसका नाम एममीटर है बराबर अभी आप बोलेंगे सर गैलोनोमीटर और एमीटर सेम है क्या तो नहीं है ऑब्वियसली नहीं है क्योंकि बच्चा एमीटर जो है ना इट इज यूज्ड टू मेजर करंट इन एम्पियर्स मतलब करंट ज्यादा है तो हम लोग किससे मेजर करेंगे बच्चा एमीटर एमीटर अभी गैलोनोमीटर क्या करता है बच्चा करंट स्मॉल है या करंट है कि नहीं फाइंड आउट करने के लिए हम लोग गैलोनोमीटर यूज करते हैं राइट मतलब yes. एक तो स्मॉल करंट या करंट है कि नहीं देखने के लिए मतलब टू सेंस करंट या टू डिटेक्ट करंट क्या यूज करेंगे बच्चा हम लोग मूविंग कॉइल गैलोनोमीटर समझ में आया सो ए डिवाइस यूज्ड टू डिटेक्ट और सेंस करंट A device used to detect or sense current is called galvanometer. Bachcha, aap ye bhi likh sakte ho, a device which is used to measure small current is called galvanometer. Right? Wo bhi theek hai. Ek hi baat hai na? A device used to measure small current ya minute current.
स्मॉल करंट इज कॉल्ड गैल्वेनोमीटर, ये भी ठीक है, गैल्वेनोमीटर। अच्छा ठीक है, इज इट ओके? यस यस। अभी ये जो गैल्वेनोमीटर है इट इज इन्वेंटेड बाय डी आर्सनवेल है, क्या नाम है बच्चा? डी आर्सनवेल। इट इज डिस्कवर्ड बाय साइंटिस्ट नेम्ड डी आर्सनवेल, राइट? मतलब इसने डिस्कवर किया है एंड इट वर्क्स ऑन पीएमएमसी मैकेनिज्म। तो क्या है बच्चे पीएमएमसी? ऑब्वियसली इट इज कॉल्ड मूविंग परमानेंट मैग्नेट मूविंग कॉइल। समझ में आया? मतलब इसमें एक डेफिनेटली परमानेंट मैग्नेट यूज होगा और कॉइल भी यूज होगा, राइट? सो इट वर्क्स ऑन पी एम एम सी मैकेनिज्म। इज इट वेरी क्लियर? यस सर। यस। देयर आर टू टाइप्स ऑफ गैल्वेनोमीटर, मतलब ये बेसिक टाइप होगा उसका। एक सस्पेंडेड टाइप गैल्वेनोमीटर, सेकेंड वन पाइवेटेड टाइप गैल्वेनोमीटर। अभी मैं ये क्या डिफरेंस है मैं आपको कंस्ट्रक्शन में बताऊंगा। एक सस्पेंडेड टाइप है और एक पाइवेटेड टाइप है। अच्छा इतना क्लियर है? यस सर। यस। देन इसका जो कंस्ट्रक्शन है प्रिंसिपल है वो हम लोग कल देखेंगे, ठीक है? ये लिख लो, देन विल स्टॉप। यस सर।